अर्चना। और मैं विशाल। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फूडी फूड चैलेंज में। मैं अर्चना और मैं विशाल। आज हम 12 पैकेट मैगी चैलेंज लेके आए हैं, जिसमें से 6 पैकेट मेरे पास है और 6 मेरे पास है। तो ज़्यादा देर न गवाते हुए हम बता देते हैं आपको इस गेम का रूल। जो हम दोनों में सबसे पहले मैगी खाएगा वो इस राउंड का विनर रहेगा, और जो हारेगा उसको 2 तीखी हरी मिर्च खानी पड़ेगी। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स हमको लगता है इनको मिर्ची कुछ ज्यादा ही तीखी लग रही है। मेरे पास डिश पूरी हो गई है और हम आपके साथ हाजिर होते हैं एक और नए चैलेंज के साथ। तो आप लोग कमेंट में करके बताइए अगला चैलेंज हम लोग क्या लेकर आए, तो हम लोग अगली बार वही चैलेंज लेकर आएंगे। आप हमारे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड कमेंट्स करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उसको तुरंत सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं, इससे हमारी नई नई वीडियोस आपको मिलती रहें। बाय फ्रेंड्स। बाय।